केशव, सुनो। आज बनारस में गंगा के घाट पर बैठे हुए ये एहसास हुआ कि गंगा के इर्द गिर्द तो पूरा भारत रहता है, पर जो भी गंगा की सोहबत में रहता है उस पर विशेष कृपा होती है। वो जो भी करे वो दिव्य स्वरूप लिए हुए होता है, जैसे कि तुमने खुद तो कभी नहीं बताया, पर इतना जान गया हूँ कि गंगा किनारे ही बसेरा है तुम्हारा। वैसे अब जब गंगा किनारे खुद बैठा हूँ तो लगता है कि जीवन और मृत्यु सच मानो तो कुछ है ही नहीं। जो कुछ भी है वो बस एक यथार्थ है, बस एक ख्वाब है। शायद ये भी गंगा जल का ही असर है कि तुम जैसा होने लगा हूँ मैं। मनोविज्ञान से जुड़ी बातें करने लगा हूँ। वैसे तो बिजनेस के सिलसिले में ये पूरा का पूरा कार्यक्रम तय किया गया है, जहाँ का हुक्म होता है वहीं चला जाता हूँ मैं। पर फिर भी ऐसा लग रहा है जैसे इस एक यात्रा में तुम्हारा पूरा जीवन भी मैंने ही जी लिया है, क्योंकि जो बातें तुम बताती हो मुझे वो इस जन्म की तो लगती नहीं है। ऐसा लगता है जैसे तुम कोई पंडित बाबा हो जिसके हिस्से बस ज्ञान आया है, और मैं तुम्हारा ही कोई शिष्य जो शायद इतना धूर्त है कि कुछ भी समझता ही नहीं है। हर छोटी से छोटी बात तुम्हें बतानी होती है मुझे। वैसे ठीक भी है, बिजनेस में भी तो तुम मेरी गुरु ही हो। सब कुछ तुमने ही तो दिया है मुझे। वैसे कल का कार्यक्रम तो मुझे भी नहीं पता, पर जानता हूँ कि तुम हर पल साथ रहोगी मेरे। तुम्हारा धारिणी। सुनो, काशी के मंदिर में तो मन किया कि तुम्हारी पूजा का चढ़ावा पंडित जी के हाथ से लेकर मैं ही अर्पण करूं, पर कुछ चीजें हमारे बस में कहाँ होती हैं। हाँ, तुम्हें कह देती तो मेरी खुशी के लिए तुम ये भी अरेंज करवा देते। जानते हो, ये सारे तीर तुम्हारे साथ ही तो घूम रही हूँ मैं। वैसे तुम भी सयाने होते जा रहे हो या उम्र का असर है? अरे बूढ़ा नहीं कह रही हूँ, अभी तो पता नहीं क्या क्या करना है तुम्हें। कैसे कर लेते हो ये सब? कैसे जान पाते हो कि क्या है हम? मेरा तो सब कुछ बस तुम्हारा ही है, बस तुम्हारा। हर मक्ता है जैसे अधारी सनम, हमारी गजल भी तुम्हारी सनम। सारी स्मृतियां हैं तुम्हें ही समर्पित, तेरे आगे हम तो भिखारी सनम। जिंदगी गुजरनी कहाँ थी तेरे बिना, ना पूछ के कैसे गुजारी सनम। तेरे साथ मैं जैसे कि काशी के मंदिर की कोई पुजारी सनम। तेरे बिन जिंदगी बिना गोटे वाली, चूनर की कोई किनारी सनम। हर गजल में लिखा तुझे और ऐसे हमने नजरें तेरी उतारी सनम। तुझे लिखा हर किरदार में मैंने अपनी कहानी यूं सुधारी सनम। लिखा तुझे ही तेरे बिन हमने ये जिंदगी ऐसे बसारी सनम। जैसे नचाया नाच लिए धीरा, जिंदगी का तू ही मदारी सनम। केशव, सुनो। अरे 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 मेरी जान, क्या सच में लगता है तुम्हें कि मैं अपने इशारे पर नचा रहा हूँ तुम्हें? मतलब इतनी हिम्मत तो है ही नहीं मुझ में। नहीं मेरी जान, हम दोनों ही तो मोहब्बत है। जैसा कि मैंने कहा कि हम दोनों एक दूसरे को बस बेहतर करते हैं। याचक तो मैं हूँ तुम्हारा और तुम दाता। तुमने तो जिंदगी दी है मुझे। मेरे हर सजदे हर दुआ में तुम ही तो शामिल हो। बस तुम्हें ही तो मांगता हूँ रब से। तुम्हारी ही खुशियाँ, तुम्हारी ही सलामती, तुम्हारी ही मोहब्बत। और क्या ही है इस दुनिया में मांगने लायक भी? तुम्हारा। धारिणी, सुनो। जानते हो, हर किसी की भटकन खत्म कहाँ होती है? ठीक वहीं जहाँ हो तुम अभी, इलाहाबाद के संगम में। यहाँ बस नदियाँ नहीं मिलती, दिल मिल जाते हैं, रूह मिलती है, मोहब्बतें मिल जाती हैं, हर इबादत का सिला मिलता है। तुम्हारी आंखों से संगम देखना कितना सुखद है, ये शायद शब्दों में बयान नहीं कर सकती मैं। फिर भी एक नाकाम कोशिश जो तुम्हें तो अच्छी लगेगी ही।
और कोई रास्ता भी तो नहीं है तुम्हारे पास। वैसे संगम पर क्या मांगा? तेरे साथ शहर का जो मौसम है, हर आहट में जैसे कोई सरगम है। तेरा सजदों में नाम लेना मेरा, मेरे हर जख्म पे मरहम है। ये जो रौनकें हैं मेरे चेहरे पर, सब तेरी दुआओं का करम है। तू, तेरा दिल और ख्वाब तेरे, जैसे इलाहाबाद का संगम है। हौले से चल रही है तेरा साथ पाकर, दिल की धड़कनें भी मध्यम है। किसे दिखाएं ये सिलवटें सिवा तेरे, एक तू ही तो यहाँ मेरा हमदम है। जो सुलझाता रहा है मसले धीरा, वो दिमाग भी आज बरहम है। तुम्हारी। ऋषभ। सुनो, एक तो तुम दिल की बातों में दिमाग को मत ही लाया करो। वैसे हवाएं सच में मध्यम है आज, कितना सुकून है यहाँ की हवाओं में। जी चाहता है कि यहाँ की सारी ठंडक एक लिफाफे में भरकर तुम्हारे शहर भेज दूं, पर जानता हूँ कि तुम तो यही हो मेरे साथ। इस सुखद क्षण को मेरे साथ बल्कि मुझसे पहले महसूस करती हुई। लग रहा है कि जैसे हवा तुमसे टकरा के मुझ तक पहुँचती है, जैसे हर मुश्किल तुमसे टकरा के वापस लौट जाती है अशून्य में। तुम मेरे साथ होती हो तो दुनिया जीने लायक हो जाती है। कितना ही सुकून है तुम में, कितनी सादगी, कितनी मोहब्बत भरी है तुम्हारी पलकों में। मैं तो बस तुम्हें ही निहारता रहा। दुनिया के लिए होगा संगम दुनिया की सबसे खूबसूरत जगह। मेरे लिए तो तुम्हारी आंखें संगम से भी गहरी हैं। तुमसे बस मिलने की आस लिए मैं तुम्हारा। धारिणी। सुनो, जानते हो आजकल अजीब सी चीजें हो रही हैं। जी तो खैर मैं वैसे भी बस तुम्हारे साथ रही हूँ, पर आजकल रास्ते पर चलते हुए अचानक से कदमों की चाल धीमी हो जाती है। तुम्हारे साथ इस यात्रा का हर एक पल मानो जी लेती हूँ मैं सड़क पर चलते हुए। ऐसा लगता है जैसे तुम कह रहे हो मुझे कि बस सफर के ही होके रह जाते हैं ना, बस यही ठहर जाते हैं। मेरी आंखों में जो सुकून तुम देख पा रहे हो वो भी तुमने ही तो दिया है। कितना ही कुछ है जो अब भी देखना है, कितना ही कुछ है जो आज भी बुलाता है अपनी ओर। और एक तुम जिसे डूबना भी है तो बस आंखों में। मैं तो तुम्हें ढूंढ रही हूँ। तुझे ढूंढने मैं जिधर जाती हूँ वहीं टूट करके बिखर जाती हूँ। दुनिया से लड़ जाने वाली देखो, तुम्हारी चुप्पी से मैं डर जाती हूँ। तेरा नाम लिखती हूँ हवाओं पर, कोई पूछे तो सीधा मुकर जाती हूँ। गंगा में ज्यों कोई डुबकी लगाए, यादों के भंवर में ही उतर जाती हूँ। याद बस तुम्हारा गुजरात आता है मैं जब भी किसी के शहर जाती हूँ। तुम जब भी हो जाते हो मौन, अचानक सिमट जाती हूँ मैं, सिहर जाती हूँ। वो क्यों बांध देता है पैरों को धीरा, मैं जब भी तन्हा अकेली घर जाती हूँ। तुम्हारी। ऋषभ। सुनो, मैं कहाँ मौन हूँ जो तुम सहर रही हो। जानता हूँ कि तुम डर जाती हो मेरे शांत हो जाने पर। सच कहूँ तो बातें भी तो बस तुमसे ही करता हूँ मैं। तुम्हारे अलावा बाकी सबको तो ऑर्डर किया करता हूँ, सब कहना मान भी जाते हैं मेरा। पर एक मैं हूँ, देखो, लोगों को जो चाहिए होता है उससे ठीक उलट चाहिए होता है मुझे। मैं चाहता हूँ कि तुम कहो और तुम्हारी चाहत को पूरा करने को मैं सारी दुनिया एक कर दूँ। चाहता हूँ कि तुम अधिकार जमाओ मुझ पर, कुछ ऐसा मांगो जो ना ला सकूं मैं। तभी तो तुम्हारी ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए मुझे भी लगेगा कि कोई कोशिश की है मैंने। इस सफर में मेरे साथ ही तो हो तुम, मैं भी तो ठहर सा गया हूँ। मीटिंग में क्या होता है वो याद भी नहीं रहता, पर शहर में क्या देखा, तुमने क्या क्या कहा मुझसे, उसका एक एक पल याद है, तुम्हारा एक एक लफ्ज याद है मुझे। और वो भी
जो कहते कहते रुक जाती हो तुम। वैसे सुनो, तुम्हारे पैरों में बेड़ियां नहीं पायल पसंद है मुझे। पंख तो पहले से ही है तुम्हारे पास, ये तो मेरा नसीब है कि तुम मेरे साथ हो, वरना इस लायक तो नहीं हूं मैं तुम्हारा। धारिणी, सुनो, ये तुम कह रहे हो कि मेरे लायक नहीं हो? मतलब क्या किया जाए, अब तुम्हारी तारीफ करने को कलम उठानी ही होगी अब तो। तुम्हारी एक मुस्कान पर तो दुनिया मरती है, तुम्हारी एक नजर का कायल है ब्रह्मांड का एक एक कण। और तुम जिसे प्यार कर लो उसकी जिंदगी बना दो। वैसे गुजारिश है मेरी, सुनोगे? तकता है आसमान, उड़ान भी नहीं लेता, मेरी मौत का इरादा ठान भी नहीं लेता। छुप छुप के मुझे देख के मुस्कुराता है, वो सीधे तरीके से जान भी नहीं लेता। करे किस्सा तमाम ये कहा कितनी दफा, मेरा कहा वो मगर मान भी नहीं लेता। वो देख ले बस एक खड़ी आंख भर के, मर जाए हम उसका गुमान भी नहीं लेता। कितने मारे गए और कितने जख्मी हुए, वो कत्ल करता है थकान भी नहीं लेता। जैसे जयपुर ने थाम रखा है गुलाबी रंग, क्यों मुझको वो ऐसे थाम भी नहीं लेता। दुनियादारी की बातें सारी ही जो कही गई, अपने और मेरे दरमियान भी नहीं लेता। खुदा जाने कि किस खुदा का नूर बरसा है, साज सज्जा का वो सामान भी नहीं लेता। अब खुद ही मर जाए क्या हम धीरा, वो क्यों तेरा लिखा दीवान भी नहीं लेता। तुम्हारी। कृषव, सुनो, मतलब गजब ही हो तुम, और ये बात भी न जाने कितनी बार कह चुका हूं मैं। वैसे तुम जानती हो, बिल्कुल जयपुर से हो तुम, घर जैसी हो। जो घर जैसी बात है तुम में, लगता है जयपुर ने तुमसे ही चुराई है ये अदा भी। ये जो फेमिनिज्म की बातें करते हैं लोग, तुमसे सीखना चाहिए उन्हें। तुम मेरी तारीफ में कसीदे पढ़ रही हो बस इसलिए कि तुम मनुष्य को स्त्री पुरुष के रूप में नहीं, एक रूह की भांति देखती हो। मुझे भी तो रूह ही माना है तुमने, वही जो तुम्हारे जिस्म में तुम्हारी रूह के साथ रहती है। तुम्हारी मोहब्बत का स्रोत क्या है वैसे? तुम्हारा। धारिणी, सुनो, नहीं रहा गया ना, आ गए चार धाम की यात्रा पर। आध्यात्म की यात्रा यहीं से शुरू, यहीं पे अंत होती है, क्योंकि जिनके शरण में अब आए हो तुम, वो अनादि हैं। कयामत जानते हो क्या होती है? साथ जो तेरा प्यार हो तो कयामत होगी, इनकार से इजहार हो तो कयामत होगी। कि मेरे शहर में भीड़ बहुत है मेले की, भीड़ में तेरा दीदार हो तो कयामत होगी। ये दुनिया गले पड़ी है फूलों की माला लिए, बाहों में तेरा गुलहार हो तो कयामत होगी। जो खुद शंकर का घर है, हमारे मिलन का साक्षी, सुनो, गर वही केदार हो तो कयामत होगी। तुम्हें पाने की कोशिशें वैसे फजूल हैं, पर तुम आओ और इतवार हो तो कयामत होगी। सफ़ेद कुर्ते पे जरी की कारीगरी हो तुम हो, और रोशनी का त्योहार हो तो कयामत होगी। तेरी हर गजल के हर एक शेर में धीरा, जिक्र उसका हर बार हो तो कयामत होगी। तुम्हारी। कृषव, सुनो, कैसे जान गई तुम? क्या केदार का रास्ता तुम्हारे शहर से होकर जाता है? गंगा जिनकी जटाओं में विराजमान हो, मुझे लगा कि उनके दर्शन के वक्त मिल ही जाएंगे हम तुम, और ये भी लगा कि हम दोनों की पहली मुलाकात की ओर जा
बस शंकर जी ही धारण कर सकते हैं। काश तुमने मेरा वरण किया होता यहीं पर, काश मिल गए होते हम दोनों। वैसे तुम्हें राधा कहा है मैंने, और कृष्ण हो या राम, आराध्य तो शिव ही है। तो ये तो तुम्हारे इष्ट देव के भी आराध्य हुए। शायद तभी चाहती थी तुम कि यहाँ आ जाऊं मैं। वैसे ये सब ज्ञान की बातें तुमने ही मुझे बताई हैं और मैं तुम्हें ही सुना रहा हूँ। अजीब ही हूँ मैं भी, बिल्कुल अजीब। पर जैसा भी हूँ अब, मैं हूँ तो बस और बस तुम्हारा। धारिणी, सुनो, जानती थी कि जब बात मेरे इष्ट देव के आराध्य की आएगी तो तुम्हारी यात्रा का अगला चरण क्या होगा। वही जगह जो इतिहास, वर्तमान और भविष्य की स्याही गवाही है, जिस जगह त्रिदेव के रिश्ते पर एक ऐसी मोहर लगी है जो समय के अंत तक रहेगी। अपनी तो जानम बस पहचान है ये, तेरे सजदे में सारी सांसें कुर्बान है ये। देख खुदाया कि मतलब ही नहीं है, यानी तेरे मतलब का इंसान है ये। लिखूं गजल में तुझे और सब पढ़ ले, कैसे बताऊं कि मेरा ही नुकसान है ये। तेरा कहना रामेश्वरम में दर्शन के वक्त, मांग लो सारा जहान भगवान है ये। मेरे दिल में देख आके तेरे जाने के बाद, सुनसान पसरा है और वीरान है ये। हाँ तो चुपचाप चले आओ वापस यहाँ, पहले कह देती हूँ कि फरमान है ये जो आ जाती है चेहरे पे तेरे धीरा, कह दे उसके ही कर्म की मुस्कान है ये तुम्हारी। कृषव, सुनो, अपनी बेवकूफ़ी पर अब तक हंस रहा हूँ मैं। तुम्हें कह रहा था कि भगवान से जो मांगना है मांग लो। ये भूल गया था कि तुम्हारी हर दुआ में मैं ही तो होता हूँ। पर फिर भी क्या तुम्हारे दिल ने मेरे अलावा कुछ भी नहीं चाहा है कभी। सोचता हूँ कि ये मेरी खुशकिस्मती है कि तुम बस मेरी होकर रह जाना चाहती हो, या शायद तुम्हारी बदनसीबी कि मुझ जैसे शख्स के पास रहना पड़ रहा है तुम्हें। अच्छा ठीक है, नहीं कहूँगा ऐसे, पर तुम्हारे दिल के सिवा मेरा ठिकाना है ही नहीं कहीं। तुमसे ही तो मोहब्बत है मुझे, बस तुमसे, बस तुम्हारा हो जाने की चाहत है, तुम्हारा। धारिणी, सुनो, आ गए हरि के द्वार में, जो शिव और विष्णु दोनों का ही घर है। वैसे बड़ी गंगा जाना हुआ अभी तक या नहीं? और तुमने बाजार देखा? आज मेरे शहर में सुकून बरस रहा है। वैसे गुलशन की क्यारी में कोई फूल खिला लगता है, वो मुझे मेरे ही किसी नेकी का सिला लगता है। वो जो मांगी थी मैंने हर पत्थर को छू के दुआ, आसमां से मुकम्मल लौटी उसी की सदा लगता है। देखने वालों ने देखा है करीबी रिश्तों को टूटते, मेरी नज़र में ये रिश्ता वफा पे टिक्का लगता है। जुड़ा है जब हर नाता फरेब के नकाब से क्यों, हम दोनों का रिश्ता दुनिया से जुदा लगता है। तेरा किरदार ही ऐसा है कि क्या ही हम कहें, तेरे जिंदगी का हर लम्हा हमने जिया लगता है। हरिद्वार में हर की पौड़ी पर समुद्र मंथन के बाद जो निकला था विष, हम ही ने वो पिया लगता है। तेरे ये सारे के सारे ख्वाब तो थे ही धीरा, ये दिल भी मुझको अब उसी पे फिदा लगता है, तुम्हारी। कृषव, सुनो, ये नहीं पूछूंगा तुमसे कि इस एक बात का मतलब क्या हुआ, मैं बताता हूँ। जो तुम कह दो वो गलत हो ही नहीं सकता। मैं जानता हूँ, तुमने बताया था कि समुद्र मंथन के बाद पहले विष निकला था, वो शिव ने पिया था और वो नीलकंठ हो गए थे, और जब अमृत निकला तो वो देवताओं और असुरों की भाग दौड़ में हरिद्वार समेत 4 जगहों पर गिरा। फिर भी जब तुम कहती हो कि हरिद्वार में ठीक उसी जगह जहाँ अमृत गिरा, वहीं उसी के किनारे
हम दोनों ने न जाने कौन सा विष पी लिया था शिव की नजरों से बचाकर, जो हम दोनों को मिलन का सुख नसीब नहीं है। क्यों हम दोनों को वो अमृत नसीब नहीं हुआ जिससे हम दोनों के मिलन की उम्मीद और गहरी हो पाती। वैसे तुम भी तो मेरी ही कई जन्मों की नेकी का फल हो। गंगा के किनारे की हवा में जो सादगी से मोहब्बत खुली हुई है, वो आज तक शायद कभी महसूस नहीं हुई थी मुझे। तुम्हारा धारिणी। सुनो, वैसे जो इस नगर में आए ही हो तुम, तो मोहब्बत के एक और नए पहलू से मुखातिब हो। मोहब्बत का एक नाम जो इबादत भी है, उसे भी जीना है हमें। था नुक्स भी उसमें, लाभ पर जरूरी लगा, सौदा इश्क में था उससे मगर जरूरी लगा। उधर तुमने शायद ना भी सोचा हो हमें, तुम्हें सोचना हर पल पर इधर जरूरी लगा। तेरी यादों की गठरी के संग चला था जो, अकेला था मगर वो सफर जरूरी लगा। बने जब पाँव के छाले राह के साथी, वो पूरी राह में एक शजर जरूरी लगा। उसका कहना और घर गुजारना मेरा काम गैर जरूरी था मगर जरूरी लगा। सोमनाथ में हमने मन्नत मांगी थी जहाँ, सारी दुनिया में बस वो नगर जरूरी लगा। धीरा तेरे हिस्से में खुदा ने बख्शा है जो, लिखने का बस यही एक हुनर जरूरी लगा। तुम्हारी